महानिदेशक पुलिस एमएल ठाकर ने शुक्रवार को राजस्थान पुलिस अकादमी परिसर में कल्याण केंद्र ड्रिल नर्सरी और थिएटर में एचडी क्वालिटी से दिखाए जाने वाले प्रोजेक्ट का शुभारंभ किया। कल्याण केंद्र के शुभारंभ के समय महानिदेशक की धर्मपत्नी लाठर सहित वरिष्ठ पुलिस अधिकारियों की धर्मपत्नियां भी मौजूद थी। कल्याण केंद्र के आधुनिकीकरण के लिए पुलिस आवासन राजस्थान द्वारा 27 लाख रुपए का आवंटन किया गया। इसे परिसर की मरम्मत व रिनोवेशन पर पुलिस कर्मियों के बच्चों के लिए पुस्तकालय, कंप्यूटर संबंधित गतिविधियां और सेवा संकुल की महिलाओं और बच्चों के लिए विभिन्न प्रकार की कार्यकलाप और रोजमर्रामुखी कौशल विकास कार्यक्रम को करवाए जाने की व्यवस्था की गई है। कल्याण केंद्र की गर्ल्स और बॉयज को बैठने की अलग अलग व्यवस्था की गई है, जहां के प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी कर सकते हैं। इसके साथ बच्चों के मनोरंजन व उनकी रुचि को जागृत करने के सृजनात्मक कार्यों को जोड़ने के लिए भी अलग से व्यवस्था की गई है।